नमस्कार, Country.com के किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ब्राउनी बनाना बताऊंगी। ब्राउनी बनाना बहुत ही आसान होता है और ये सभी की फेवरेट होती है, खास करके बच्चों को तो बहुत ज्यादा पसंद आती है। आप इसे घर पे बनाइए, ये बच्चों को बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसके बारे में कमेंट्स लिखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए देखते हैं ब्राउनी कैसे बनाते हैं और इसे बनाने के लिए क्या क्या सामग्री चाहिए होती है। ब्राउनी बनाने के लिए हमने 100 ग्राम बटर लिया है। इसमें हम ये 75 ग्राम चॉकलेट डाल के और इसे मेल्ट कर लेंगे। इसे हम 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर लेते हैं, जिससे चॉकलेट और बटर मेल्ट हो जाए। ये बटर मेल्ट हो गया है, हम इसे ऐसे 2-3 मिनट के लिए छोड़ देंगे तो चॉकलेट भी इसमें मेल्ट हो जाएगी। इसे साइड में रख देते हैं और बाकी के हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमने 1 कप मैदा लिया है, इसे हम छलनी में डाल देते हैं छानने के लिए। मैदे के साथ ही हम इसमें 3 बड़े चम्मच कोकोआ पाउडर डालेंगे। ये 3 टेबल स्पून हम हो गए। फिर 3 चम्मच हमने कोकोआ पाउडर इसमें डाल दिया। हम इसमें 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे। आधा टीस्पून हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे। डालिए हमने इसे साइड में रख देते हैं और चॉकलेट और बटर को देख लेते हैं। चॉकलेट मेल्ट हो गई है इसमें हम 200 ml कंडेंस मिल्क मिलाएंगे। इसमें हम कोई चीनी नहीं मिला रहे हैं क्योंकि कंडेंस मिल्क पहले से ही मीठा होता है। अगर आप ज्यादा मीठा चाहते हैं तो 2 चम्मच चीनी मिला सकते हैं। 1 चम्मच हम इसमें वेनिला एसेंस मिलाएंगे। इसमें हम आधा कप दूध मिलाएंगे। आप दूध की जगह पानी भी मिला सकते हैं। ओवन को प्रीहीट होने के लिए लगा दिया है, तो हमने ओवन को 180 डिग्री पर प्रीहीट करने के लिए 10 मिनट के लिए लगा दिया है। जब तक कि हमारा बैटर तैयार होगा ओवन हमारा प्रीहीट हो जाएगा। ये हमने 7 इंच का केक बनाने का स्क्वायर वाला पैन है, चौकोर साइज का, ये ले लिया है। इसमें हम तेल लगा के और हमने इसमें बटर पेपर बिछा दिया, इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा के इसे चिकना कर देंगे। क्या है, ये अब हम इसमें अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिलाएंगे। ये जो हमने मैदा और कोकोआ पाउडर छान के रखा था वो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें मिलाएंगे 2 बार में। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे एकदम, जब तक कि सारी गुत्थियां एकदम ना जाए और ये स्मूथ सा बैटर ना तैयार हो जाए। हमने 1/4 कप अखरोट लिए हैं, जिसे हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये मिक्स हो गया है, अब इसे हम केक के टिन में डाल देते हैं। केक का टिन हमने पहले से ही तेल लगा के चिकना कर लिया है, इसमें हम इसे डाल देते हैं। पैन में हमने सारा बैटर डाल दिया है। इसे हम 2-3 बार अच्छे से टैप करके और सेट कर देंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़े से कटे हुए अखरोट डाल देंगे, जिससे ये देखने में सुंदर लगेगा। ये तैयार हो गया है, इसे अब हम प्रीहीटेड ओवन में रख देते हैं। इसे हम 30 मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे, अगर ये कच्चा होगा तो इसे फिर हम 5 मिनट के लिए और पकाएंगे। तो पहले हम इसे 30 मिनट्स के लिए रख देते हैं। ये हमारी ब्राउनी बेक हो गई है। इसे हमने पूरा 35 मिनट के लिए बेक किया है। 30 मिनट में हमने चेक किया था तो ये थोड़ी सी कच्ची थी, तो हमने इसे 5 मिनट और पकाया है। पूरे 35 मिनट में ये पक के तैयार हो गई है। इसे हम थोड़ी देर ठंडा हो जाने देते हैं, फिर हम इसे पैन से अलग करेंगे। तो हम इसे कम से कम आधे घंटे के लिए ऐसे छोड़ देते हैं, जिसमें ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। फिर हम इसे पैन से निकालेंगे। हम इसे किचन टॉवल से ढक देते हैं, जिससे ये ऊपर से हार्ड ना हो। फिर इसे हम आधे घंटे बाद निकालेंगे। फिर ये हमारी ब्राउनी काफी ठंडी हो गई है, अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो किसी वायर रैक के ऊपर हम इसे निकाल लेंगे, जिससे ये पूरी तरह से ठंडी हो जाए। ये बटर पेपर निकाल देंगे ऊपर से। कितनी अच्छी स्पंजी सी बनके तैयार हुई है, बहुत ही अच्छी बनी है। ये सीधा कर देते हैं बहुत ही आराम से। अब ये थोड़ी गर्म है तो टूट सकती है।
अब इसे हम पूरी तरह से ठंडा हो जाने देते हैं, फिर हम इसके पीसेस काटेंगे। फिर से हम इसे किसी टॉवल से ढक देते हैं जिससे ये ऊपर से हार्ड ना हो। ये हमारी ब्राउनी पूरी तरह से ठंडी हो गई है। अब हम इसके पीसेस काट लेते हैं। जितने बड़े आप पीसेस रखना चाहते हैं उस हिसाब से इसके पीसेस काट लें। ये ब्राउनी के ऊपर थोड़ी सी ऊपर से मेल्टेड चॉकलेट डालेंगे। हमने चॉकलेट को मेल्ट करके और ये प्लास्टिक कोन में भर लिया है। ये तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। हमारी ब्राउनी बन के तैयार हो गई है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। आप भी इसे घर में बनाइए और सर्व करिए। ये सभी को बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो उसके बारे में कमेंट्स लिखिए, लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।